बेशक खुदा इस्राएल पर यानी पाक दिलों पर मेहरबान है, लेकिन मेरे पांव तो फिसलने को थे। मेरे कदम तकरीबन लग्जिश खा चुके थे, क्योंकि जब मैं शरीरों की इकबालमंदी देखता तो मगरूरों पर हसद करता था, इसलिए कि उनकी मौत में जान कनी नहीं, बल्कि उनकी कुव्वत बनी रहती है। वो और आदमियों की तरह मुसीबत में नहीं पड़ते, ना और लोगों की तरह उन पर आफत आती है। इसलिए गरूर उनके गले का हार है, गोया वो जुल्म से मुलब्बस हैं। उनकी आंखें चर्बी से उभरी हुई हैं, उनके दिल के ख्यालात हद से बढ़ गए हैं। वो ठट्ठा मारते और शरारत से जुल्म की बातें करते हैं। वो बड़ा बोल बोलते हैं। उनके मुंह आसमान पर हैं और उनकी जुबानें जमीन की सैर करती हैं। इसलिए उसके लोग इस तरफ रुजू होते हैं और जी भर कर पीते हैं। वो कहते हैं, खुदा को कैसे मालूम है? क्या हक ताला को कुछ इल्म है? इन शरीरों को देखो, ये सदा चैन से रहते हुए दौलत बढ़ाते हैं। यकीनन मैंने अब्स अपने दिल को साफ और हाथों को पाक किया, क्योंकि मुझ पर दिन भर आफत रहती है और मैं हर सुबह तंबी पाता हूं। अगर मैं कहता कि यूं कहूंगा तो तेरे फर्जंदों की नस्ल से बेवफाई करता। जब मैं सोचने लगा कि इसे कैसे समझूं तो यह मेरी नजर में दुश्वार था, जब तक कि मैंने खुदा के मक़दस में जाकर उनके अंजाम को ना सोचा। यकीनन तू उनको फिसलनी जगहों में रखता है और हलाकत की तरफ धकेल देता है। वो दम भर में कैसे उजड़ गए, वो हादसों से बिल्कुल फना हो गए। जैसे जाग उठने वाला ख्वाब को, वैसे ही तू ए खुदावंद जाग कर उनकी सूरत को नाचीज जानेगा। क्योंकि मेरा दिल रंजीदा हुआ और मेरा जिगर छिद गया था। मैं बेअकल और जाहिल था। मैं तेरे सामने जानवर की मानित था, तो भी मैं बराबर तेरे साथ हूं। तूने मेरा दाहिना हाथ पकड़ रखा है। तू अपनी मसलहत से मेरी रहनुमाई करेगा और आखिरकार मुझे जलाल में कबूल फरमाएगा। आसमान पर तेरे सिवा मेरा कौन है और जमीन पर तेरे सिवा मैं किसी का मुश्ताक नहीं। गो मेरा जिस्म और मेरा दिल जाइल हो जाएं, तो भी खुदा हमेशा मेरे दिल की कुव्वत और मेरा बखरा है। क्योंकि देख, वो जो तुझसे दूर हैं फना हो जाएंगे। तूने उन सब को जिन्होंने तुझसे बेवफाई की हलाक कर दिया। लेकिन मेरे लिए यही भला है कि खुदा की नजदीकी हासिल करूं। मैंने खुदावंद खुदा को अपनी पनाहगाह बना लिया है, ताकि तेरे सब कामों का बयान करूं। आमीन।